आज जा रहे हैं, हम जा रहे हैं भाई पलवल, एक नया हाईवे ट्राई करेंगे, देखते हैं भाई वो कैसा बना हुआ है, क्योंकि अभी वो कुछ टाइम पहले बन रहा था। और गाइस आज हमारे साथ जा रहे हैं हमारी ब्लू बीस्ट, और भाई वो दिन भी जल्दी आने वाला है जब हम बोलेंगे हमारी रेड बीस्ट हमारे साथ जा रही है, कोई बात नहीं। और भाई ये गाड़ी है लड्डा एंटोर, ये पता नहीं 100 पर जाती नहीं है ज़िंदगी में कभी। और गाइस ये गाड़ी हमारी ग्रैंड आइटन पर मुँह पे। तो गाइस फटाफट से निकलते हैं, ज़्यादा बात नहीं करेंगे, मैं ब्लॉग में बात करूँगा आज से। हाईवे पकड़ना जल्दी, मिलते हैं आपसे सीधा बाइक पे। हाँ गाइस गाने चल रहा है गाड़ी में बढ़िया, बस वाइब आ रही है भाई। ओ भूसा है ब्रो। तो गाइस निकले फिर। तो गाइस ट्रिप कर लिया मैंने, 0 ट्रैक मोड डाल दिया और भाई निकल चुके हैं हम। तो गाइस आपके लिए भाई इतनी ठंड में भी हम लोग निकल चुके हैं व्लॉगिंग करने। क्या करें यार गाइस, आप लोगों से प्यार इतना है ना, व्लॉग करने पड़ते हैं। तो गाइस अभी हमें यहाँ पे सरोजनी नगर की साइड, और भाई हम फटाफट से भगाते हुए निकल रहे हैं। और गाइस आपको एक दुख खबरी देता हूँ भाई, जब खुशखबरी हो सकता है तो दुख खबरी भी हो सकता है ना, बुरी खबर बोलता है, बट भाई मेरे लिए तो दुख खबरी है। तो अब सुनो मैं बताता हूँ आपको। तो गाइस एक्चुअली में क्या हुआ है, जो हमारी BMW बुक हुई थी वो बुक तो है और आने भी वाली है भाई जल्दी। हमने दिवाली के टाइम में उनसे फ़ोन करके पूछा, तो उन्होंने कहा कि सर कम से कम, उन्होंने बोला सर टाइम तो लगता है, देखिए जर्मनी से बन के आ रही है। तो उन्होंने कहा सर या तो हम आपको इस महीने के लास्ट तक दे देंगे, या तो हम आपको दिसंबर की स्टार्टिंग में बाइक दे देंगे। तो अब कुछ कर भी नहीं सकते ना, तो उनकी बात माननी पड़ेगी कि कोई बात है भाई, वेट करना पड़ेगा तो वेट करेंगे। गाइस जब इतना वेट करा है तो कुछ टाइम और वेट कर लेता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो भाई हम भी वेट कर रहे हैं, आप भी वेट करो। ओ भाई गड्ढे कितनी तेज लगता है यार। ओ भाई ठंड लग रही है। तो गाइस फरीदाबाद होते हुए जाना पड़ेगा, नॉर्मल हाईवे से चलेंगे। तो भाई ठंड लग रही है गाइस। अब हम आगे भाई सफदरजंग हॉस्पिटल। गाइस पहुंच चुके हैं सफदरजंग हॉस्पिटल। और भाई दिन में पता है यहाँ तक आने में कम से कम 2 घंटे लग जाते हैं भाई, आज हम जो इतनी जल्दी क्लॉक कर रहे हैं सारे। है भाई हाथ ना ग्लव्स फुल बाजू के पहन रखे, जब भी ठंडे हो गए भाई पूरे। तो भाई तो गाइस देखते हैं अगर हमें पलवल में, हम भाई पलवल रुके। तो भाई निकल गया आगे, ड्रैग लगी गाइस, आ जाओ भाई। ओ भाई निकाल दी, वो निकाल दी, वो गई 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 गई, रोक अभी बताते तेरे को। गई गई क्या? ओ भाई गाड़ी वाले आगे मतलब जीतना है मेरे को भाई। आ चुके हैं साउथ एक्स, ड्रैग लगाते लगाते साउथ एक्स भी पहुंच गए भाई हम। ओ मरेगा, बच गया गाइस ये। ओए आजा। अरे भाई ये टेम्पू कहाँ चल रहे हैं, बीच में कट मार के निकालनी पड़ रही है भाई। ओहो गाइस याहू। ओहो गाइस। तो गाइस देखते हैं पलवल में कोई अच्छा रेस्टोरेंट या कोई अच्छा ढाबा मिलता है तो हम भाई वहाँ पे आज स्टे लेंगे, मतलब आज स्टे ले लेंगे। वहाँ स्टे लेके हम कुछ खाएंगे पिएंगे, मस्त ऐश करेंगे, चाय पिएंगे। भाई इतनी ठंड लग रही है तो गरम गरम चाय तो बनती है, उसके बाद आराम से रुक जाएंगे। तो भाई फ्लाईओवर तगड़ी थी बंदे ने, मानना पड़ेगा। तो गाइस यहाँ से रास्ता चेंज है।
आई थिंक गाइस यहाँ जाना है, सीधा भी जाना हो सकता। ओए एक तो गाय उन्होंने लाइट नहीं जला रही कि ना, पता नहीं चल रहा गाड़ी का है। देखते गाइस कहाँ पर है। तो गाइस गाड़ी निकल गई सीधे भाई। गाइस गाड़ी की लाइटें जल चुकी है, गाड़ी हमें दिख चुकी है। भाई हम 24/7 रेडी है राइड करने के लिए गाइस, बाइक चलाने के लिए, बाइक भगाने के लिए। तेजस को भी जल्दी बाइक ला कर देंगे, वो भी भगाया करेगा। BMW अपने आने वाली है, वो भी भगाया करेंगे गाइस। तो भाई ये आया गड्ढा। तो गाइस ये गड्ढा नहीं था, ये फ्लाईओवर्स के जॉइंट होते हैं ना यार, बहुत बड़े बड़े गड्ढे बन जाते हैं। तो गाइस फरीदाबाद के लिए फ्लावर के नीचे से, पर यहाँ फ्लावर के नीचे जगह का है। तो गाइस देखिए फ्लावर के नीचे आ चुके भाई। मेरा भाई ये लिखा, आगे आ जाओ। तो गाइस आ चुके हाईवे पे, और भाई अभी भाई आएगा फरीदाबाद वाला टोल। और भाई पता अभी बचा में मरते मरते एक ट्रक वाला कुत्ते की तरह भगाते हुए ला रहा था भाई, इतनी तेज गंदी तरह। और गाइस मैं और ना मतलब और में जाते हुए पापा की गाड़ी आ गई थी। पापा मेरे को लगा उन्हें गाड़ी में शायद मार दी हमारी, तो मैं भगाता हुआ जा रहा था। और पापा ने ऐसे लेफ्ट ली, उसने गाड़ी ट्रक स्लो करा। यहाँ पे एक ट्रक खड़ा था, मैंने जैसे हल्की राइट ली भाई, वो ट्रक से मैं ठुकते ठुकते बच गया। मैंने उसी टाइम लेफ्ट ले ली भाई, नहीं तो मैं जाता आज तो भाई। भगवान भाई वाहिगुरु जी ने बचा लिया। वाहिगुरु जी अपनी कृपा बनाए रखना भाई हम पे, सारे सेफ जाओ और सेफ आए। अच्छा भाई फ्री निकलते ज़रा। भाई टायर देखो जरा हम अपने। तो गाइस वो भर दिया उन्होंने टोल। टायर भाई हमारे दोनों के, टायर ओके है ना, टायर ओके है ना दोनों की। तो गाइस ये देखो ये गाड़ी आप रुक गई, तो चलो और क्या देखें। चलो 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 चाचू, ये 2 चिल्लड़ और ये अपने साथ।
भाई ये तो गाड़ी में बैठा बैठा लगने हमने 22 किलोमीटर क्लॉक कर लिया भाई। 7 बनने वाले हैं, हमने 30 किलोमीटर भी नहीं चलाया अभी तो आधे 1 घंटे में, क्योंकि हाईवे नहीं इतना भाई, अब हाईवे लग गया। चलो भाई ओ भाई R15 HR मजा आ गया गाइस। गाड़ी चल रही है हमारे साथ में भाई, वो कोई 20 या बता दी कौन सी पर वो हम ऐसे कर रही थी। ठीक है भाई, बढ़िया चल रहा है भगाते हुए। तो गाइस बड़ा मजा आ रहा भाई, और सब वेदर फॉग हो रही है भाई, आगे अंधेरा अंधेरा सा हो रहा है गाइस। स्कूटी रुक जा ब्रो, आई एम ऑल्सो कमिंग। गाड़ी भी गई। ओहो भाई, दोनों चीजें साथ आके भाई गंदी फॉग हो रही है, यही तो दिख रहा भाई। आ जाओ, इसको घुमाओ, इसको घुमाओ, भगने रही है, इसका घुमाना पड़ता है ऐसे, देखो इसको ऐसे घुमाओ, हाँ ऐसे घुमाओ, ये भक्ति नहीं है भाई। और ये ब्लॉग की स्टार्टिंग में बोलता है कि लड्डा, अबे भाई तुम्हारी सोच ऊपर तो जाती नहीं है, ये जाएगी क्या सोच ऊपर, ये भाई गर्मा गर्म मिल रहा कुछ खाने पीने को, ठंड लगी थी है तो भाई भाई बहुत ठंड लगी है। और गाइस आपको बताना भूल गया मैंने, भाई मैं आपको बताना भूल गया मैंने अपना ना भाई, ये मिरर देख सकते हो आप, ब्लैक करवा लिया है ये वाला, इसके ऊपर नाम भी लिखवा लिया है, मैं आपको दिखाऊंगा कहीं रुकेंगे तो भाई। 10R का मिरर लगवा दिया है, वो मजाक कर रहा हूँ, उसी मिरर पे वो चढ़वाया है। ये गाइस बाय बाय हो रही है, ठंड लग रही है हमें। ठंड लग रही है गाइस, हाईवे स्टार्ट खेत आगे गाइस, ब्यूटी ऑफ इंडिया। ओ भाई हाईवे तो बहुत चौड़ा हो गया, रुकता भाई यहाँ पे। देखो भाई फॉग, भाई पैर जम गए मेरे। वो भाई फॉग देख रहा होगा, ये देखो भाई कुछ भी नहीं दिख रहा भाई, आगे जीरो व्यू है, कुछ भी नहीं दिख रहा, इतना सा भी जीरो विजिबिलिटी है भाई। भाई तेजस के लिए फायदा है, पता है क्यों? तेजस के पैर क्या होते हैं, तेज के पैर होते हैं, स्कूटी के बीच में कर सकता हो भाई, मेरे को पैर खुले लग रहा होता है, मेरे को पैर में ठंड लग रही है, कुछ तो लाना पड़ेगा पैर के लिए अब। भाई फॉग देखो भाई, तो देखो भाई फॉग तोरा भाई, तुम्हें इतनी दूर से फॉग दिखाने लाया है यहाँ पे, ये देखो पलवल में भाई, अंधा हो गया भाई मैं, कुछ नहीं दिख रहा मेरे को। गाइस अपनी गाड़ी है भाई, अभी हम फ़ोन निकल जाता आगे है,
भाई गाड़ी देखो अब आई है इतने टाइम बाद। कहाँ भाई, कहाँ चले गए थे, कहाँ चले गए थे? अबे फोन कर रहा, फोन भी नहीं लग रहा। और भाई तुम्हारा भाई गोप्रो ले रहा है अब जल्दी, अब फोन से ब्लॉगिंग होने वाली है बंद। ठीक है भाई ले लूं। भाई भी नया आया है गोप्रो 50,000 तक का है, वो भाई उठा के लाएंगे सीधा बाइक के आते ही, अगले दिन ही देंगे बाइक के आते ही। और भाई फिर मिलेंगे आपको ब्लॉग, फिर आपको भाई मीटर और 3 के साथ दिखा करेगी गाइस। देख सकते हो भाई पूरा बोनट ही निकल गया। भाई देख रहे हो पूरी गाड़ी खत्म, पूरी गाड़ी खत्म हो गई भाई। ये पेट्रोल है, ये दिखा देना। ये देखो भाई रेडिएटर सब बाहर आ गया, देख सकते हो आप भाई। वैगन आ रहा है, देख सकते हो। तो गाइस शायद पीछे ना वैगन आर का एक्सीडेंट हो रहा था, तो गाइस शायद था पीछे ना वैगन आर का एक्सीडेंट हो रहा था। गाड़ी पूरी खत्म है भाई। मैं तो इसके फ़ोन से लेके क्लिप डाल दूंगा, मैंने रिकॉर्ड नहीं कर पाया मैं। और भाई ये देखो सूरज कितना बढ़िया लग रहा है। ये गाइस, और गाइस टायर के देखो उल्टे घूम रहे भाई, बिल्कुल हेलो है प्रॉपर भाई। भाई ठंड नेक्स्ट लेवल। एक पीछे था, एक पीछे था बहुत अच्छा, एक वहां पे था पीछे है बसंत ढाबा। हाँ वहाँ चलते हो बढ़िया। अबे भाई तो गाइस यहाँ पे चल रहा है खाना पीना। तो गाइस हमने बताया वो मंगाया आलू प्याज के पराठे, और भाई हरी चटनी आई है उसके साथ। और भाई देखो ये चाय पी रहे हैं, चाय भी मंगाई है। और भाई ये देखो इसने सबसे पहले खाया था गाइस। देखो भाई ये आधा पराठा है, 2 मंगाए थे इसने 2 खाए हैं। ये देखो बिल दिखाओगे भाई अब तुम। तो गाइस फटाफट खाते और फिर आपसे मिलते हैं। देखो भाई ठूस रहा है, ये देखो ये भी ठूस रहा है। खाती हुई वीडियो बनाऊंगा, खा के दिखा। कितना बड़ा मुंह खोला खाने के लिए भुक्खड़े। और भाई क्यूटू क्यूटू देखो इधर कितना सुंदर लग रहा है। बना ना, यही तो बना। तो मस्त खेल रहा है।
कह रहा हट जाओ खेलने में। भाई देखो कितना प्यारा है। तो गाइस आज के व्लॉग को हम यहीं पे एंड करते हैं। और गाइस यार ये मेरे को बहुत प्यारा लग रहा है, मैंने बहुत प्यार से लिखवाया था। और गाइस आज हमने खाया गुलशन नंबर 1 ढाबे पे। और भाई खाना इतना बढ़िया था ना, सबसे स्वाद लगी मेरे को भाई चाय, कितनी टेस्टी थी भाई। गर्मा गर्म ठंडी से ना काँप रहे थे, चाय पी का मज़ा आ गया। और अब इतनी गर्मी हमने जैकेट भी नहीं पहनी। तो गाइस फटाफट घर निकलते। और भाई ये देखो कितनी प्यारी है भाई, हरा दिया इसको, कुछ भी नहीं है, भक्ति भी नहीं है 100 से ऊपर। और गाइस अभी हमने रील बनाई है, गाड़ी हमारी वहाँ खड़ी है। देखो भाई अपनी गाड़ी दिखा दो डिक्की खोल के। और भाई एक रील की तैयारी है जो हम घर जाते हैं बनाते हैं हमेशा डिक्की में डाल के। और गाइस बता दो आपको भाई ये बाइक बहुत प्यारी है। और रील देखने के लिए भाई आपको इंस्टाग्राम पे फॉलो करना है। भाई आईडी देख लो यहाँ पे, ये आपको आईडी फॉलो करनी है अगर रील देखनी है अच्छी तो गाइस हम मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट व्लॉग में नेक्स्ट संडे। क्या पता भाई हमें BMW मिल जाए, तड़प रहे BMW से व्लॉग करेंगे अब अगली बार का। और गाइस मैं GoPro ले रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ। अब आपको मीटर और मेरी बाइक का विजन अच्छा लगेगा। और गाइस मैं GoPro ले रहा हूँ, जैकेट ले रहा हूँ मैं भाई, नए शूज ले रहा हूँ, नई पैंट ले रहा हूँ। BMW के पूरी करेक्शन रेडी कर रखी है। इंस्टाग्राम पे मैं वीडियो डालूंगा, जाके भाई चेक कर लेना और लाइक फॉलो कर लेना और सब्सक्राइब करना ही करना है। अगर मेरे 1 मिलियन सब्सक्राइबर नहीं हुए ना तभी दुआटी लाऊंगा, जब तक 1 मिलियन सब्सक्राइबर होंगे। गाइस मिलते हैं आपसे।